क्या होगा जब मैं एक रैंडम होटल पे जाकर खा पी कर बिना पैसे दिए भाग जाऊं? तो ही देखने के लिए मैं निकल जाता हूँ घर से, लेकिन मैं इधर स्कूटी लेकर नहीं जा सकता। किलोमीटर जाने के बाद मुझे ये होटल दी। तब मैं होटल में घुस के कस्टमर जैसा बैठ गया और अभी है ऑर्डर देने की बारी। रोटी लेकर आओ। चिकन करी ऑर्डर की। अभी खाना आने का वेट करना होगा, लेकिन एक प्रॉब्लम हो गई। इस वाले लड़के को मेरे ऊपर थोड़ा शक हो रहा था। फाइनली हमारा खाना आ जाता है और उसके बाद क्या, खाना खत्म करते हैं, अपनी हैंड वॉश करने के बाद टॉयलेट किधर है पूछते हैं और मुझे उनके होटल के बैक साइड वाली टॉयलेट को यूज करने को देते हैं। मैं चुपके से उनको देख रहा था। करीब 10 मिनट हो गया है, अभी तक मैं बाहर नहीं निकला। तभी मैं दूसरी से बाहर निकलने का रास्ता देखता हूँ और मैं सही मौका देखकर उधर से भाग जाता हूँ।